अगर आपके बच्चे को भी मौसम की तब्दीली की वजह से नज़ला, ज़ुकाम, बुखार और खांसी हो जाती है तो इसका घर में कैसे इलाज किया जाए, अगर आप भी इस बारे में जानना चाहते हैं वीडियो गौर से सुने। दिस इज़ मी डॉक्टर उमर फारूक शेख, चाइल्ड स्पेशलिस्ट। जी हाँ, मौसम की तब्दीली की वजह से अक्सर औक़ात बच्चों में नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, खांसी हो जाती है जिसे फ्लू कहते हैं। ये अमूमन 5 से 7 दिन में खुद ही ठीक हो जाती है। इसकी वजह से बच्चे की सेहत पे कोई असर नहीं पड़ता। बट इसको आसान करने के लिए, बच्चे की मुश्किल को आसान करने के लिए आप ये तदाबीर अपना सकते हैं जिसकी वजह से बच्चे की मुश्किल आसान हो सकती है। नंबर 1, अगर बच्चे की नाक बंद है जिसकी वजह से बच्चे को सांस लेने में मुश्किल हो रही है तो मार्केट से नॉर्सलैंड पी नेजल ड्रॉप्स नाक में डालकर उसको बल्ब शक्कर के साथ आप सक कर सकते हैं जिसकी वजह से बच्चे की नाक खुल जाती है, बच्चे को सांस लेने में आसानी होती है। नंबर 2, अगर बच्चे की उम्र 1 साल से ज़्यादा है तो पानी में शहद का इस्तेमाल किया जा सकता है।